तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप सैमसंग का मोबाइल यूज करते हैं और आपका स्पीकर से आवाज़ बहुत ही स्लो आ रहा है, चाहे आपका स्पीकर फट गया, तो मैं आपको इस वीडियो में आपके फ़ोन के 2 ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 100% बढ़ जाएगा। आपका सैमसंग का फ़ोन कितना भी स्लो आवाज़ जो आ रहा है, बस आपको 2 सेटिंग करना है, उसके बाद आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट देगा। तो यदि आप भी अपने सैमसंग फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो कंप्लीट देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको सेटिंग करने के लिए आपको आ जाए अपने फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में ऊपर सर्च करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको सर्च करना है। यहाँ पर सर्च करने पर आने के बाद सर्च करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। डेवलपर ऑप्शन लिखने के बाद आपको ओके कर देना। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन लिख देते हैं। अब आपको डेवलपर लिखने के बाद यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन आपको नीचे आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, ये आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको आपको ऑन कर देना है। आपके वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए सेटिंग दिखाई देता है, तो आपको डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम को ऑन कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना चाहिए। मैं आपको दूसरा सेटिंग बताता हूँ, दूसरा सेटिंग क्या है। तो दूसरा सेटिंग भी आपको यहाँ पर सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। आपको यहाँ सर्च में लिख देना है मोनो ऑडियो, लिख के आपको ओके कर देना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, नहीं तो ये एसेबिलिटी में यह सेटिंग आपका होता है मोनो ऑडियो, तो इसे आपको मोनो ऑडियो को ऑन कर देना। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। और दोस्तों, आपको अपने स्पीकर को एक बार अच्छे से क्लीन कर लेना, जो भी डस्ट वगैरह होगा हट जाएगा। तो चलिए मैं आपको लास्ट में एक ट्रिक बता देता हूँ, इसकी मदद से भी आप अपने आवाज़ को 100% बढ़ा सकते हैं। तो इन दोनों सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। तो चलिए लास्ट वाला मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ दोस्तों। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। यदि आपका उन दोनों सेटिंग करने से आवाज़ ज़्यादा नहीं बढ़ता, तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने आवाज़ को 100% बढ़ा सकते हैं, 10 गुना बढ़ा सकते हैं। और अब आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देन यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोबारा आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर शो वॉल्यूम कंट्रोल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इसे आपको टिक कर देना है। उसके बाद मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको 60% पर कर देना। इस एप्लीकेशन को आपको कहाँ से डाउनलोड करना, मैं आपको इस वीडियो का अंत में बता दूंगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। देन इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो ये यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा ऊपर वाले, इसे आपको फुल रखना हमेशा। जब भी आप अपने यहाँ पर कोई भी म्यूजिक चाहे वीडियो देखेंगे तो आपको उसे फुल रखना। और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं यहाँ पर 40% यहाँ पर दिखा रहा है, 40% या 35% आप करके इसे यहाँ पर बूस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इसे आप 35 से 40 करके आप सुन सकते हैं। इससे ज़्यादा नहीं करेगा, इससे आपका स्पीकर ख़राब हो सकता है। तो आपको इसे 35 से 30 करके सुनेंगे, आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट देगा, 100% आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ देगा। तो चलिए और इसे आपको बैकग्राउंड में बीच में काट देना, आपको हमेशा इसे बैकग्राउंड में रखना है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इस एप्लीकेशन को आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। इसके लिए आपको आ जाना प्ले स्टोर पर आने के बाद सर्च में लिखा है वॉल्यूम बूस्टर गुड डेली को आपको ओके कर देना। उसके बाद एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। मात्र 5 MB का पैसे आपको यहाँ से आकर डाउनलोड कर लेना। दोस्तों, यदि आप अपने सैमसंग फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस पर भी वीडियो बना, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूँगा, जाकर वहाँ से देख सकते हैं। तो ऐसे नॉलेजेबल वीडियो को मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।